दोस्तों आजकल के मौसम के अंदर फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, नमूनिया, खुसूसन बच्चे इसके शिकार हो रहे हैं। बड़ों के साथ भी ये मसला आ रहा है, बच्चों के साथ भी ये मसला आ रहा है। तो बच्चों के लिए एक आसान और मुजर्रब नुस्खा मैं आज आप दोस्तों की खिदमत में पेश करने वाला हूँ, जो बिल्कुल सादा सा नुस्खा है। किसी भी उम्र के बच्चे को आप देकर खांसी से जान छुड़ा सकते हैं। नमूनिया का मसला है तो वो इससे ठीक हो जाएगा। दस्त आ रहे हैं जो रुकने का नाम नहीं ले रहे, एलोपैथिक दवाइयाँ खिला खिला कर आप थक चुके हैं लेकिन आपका मसला हल नहीं हो पा रहा, तो मेरे इस आसान से नुस्खे को जो 20-25 रुपए में तैयार हो जाएगा, बनाकर इस्तेमाल करें। अल्लाह पाक अपना फजल फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सारे खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद इस्माइल आपको अपने चैनल के अंदर खुशामदीद कहता हूँ। वालिदैन भी, माँ बाप भी अपने बच्चों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। किसी बच्चे को नज़ला ज़ुकाम हो जाए, खांसी आना शुरू हो जाए, दस्त लग जाए, नमूनिया का मसला हो जाए, तो वालिदैन की रात की नींदें उड़ जाती हैं। तो बहुत सारे वालिदैन उसकी वजह से परेशान हैं। मुझे व्हाट्सएप पर मैसेजेस भी आते हैं, लोग कॉलें भी करते हैं, अद्वियात भी बताई जाती हैं, उनको नुस्खे भी बताए जाते हैं, टोटके भी बताए जाते हैं, ताकि जितना जल्द से जल्द हो सके बच्चे को अल्लाह पाक कामिल और मुकम्मल सेहत से नवाजें। आज की इस वीडियो के अंदर मैं मौसम के पेश नज़र, चूँकि आजकल के मौसम के अंदर ये वबा शिद्दत इख्तियार कर चुकी है, हर दूसरा बच्चा खांसी का शिकार है, नज़ला ज़ुकाम का शिकार है, नमूनिया का उसको मसला बना हुआ है, या दस्त इतने ज़्यादा आ रहे हैं जिसकी वजह से बच्चे को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ जाती है। तो आज की इस वीडियो के अंदर एक आसान सा नुस्खा आप दोस्तों के खिदमत में पेश करने वाला हूं, जो बिल्कुल बनाने के एतबार से आसान सादा है, लेने के एतबार से बिल्कुल आसान और सादा है। इसको बनाकर इस्तेमाल करें, अल्लाह पाक अपना फजल फरमाएंगे। तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी वाले बटन पर ज़रूर क्लिक करें। ये सामने जो नंबर शो है सिर्फ मेरे यही 3 नंबर्स हैं, इसके अलावा मेरा कोई नंबर नहीं है। अगर आपने मुझसे रब्ता करना हो तो व्हाट्सएप पर मैसेज कर देंगे, वक्त ले लेंगे। मुझे जैसे ही वक्त मिलेगा मैं इंशाल्लाह जल्द अज जल्द आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। नुस्खे के अज्जा सुन भी लीजिए और साथ में लिख भी लीजिए। नंबर 1, आपने लेना है जायफल का मगज़ 10 ग्राम और चीनी 90 ग्राम। दोनों को पीस लें और चुटकी चुटकी सुबह दोपहर शाम आपने इस्तेमाल करवाना है। जो शीरखार बच्चे हैं उनको बिल्कुल मामूली मिकदार के अंदर आप इसमें शहद मिलाकर भी दे सकते हैं, या चीनी को बिल्कुल उसके अंदर मिक्स करके थोड़ा सा पानी लगाकर भी आप दे सकते हैं, या जो भी आप उनको खुराक दे रहे हैं उसके अंदर भी शामिल करके आप उनको इस्तेमाल करवा सकते हैं। जो थोड़ी सी बड़ी उम्र के हैं वैसे चुटकी चुटकी दे दें। इंशाअल्लाह ताला 1 से 2 दिन के अंदर खांसी का मसला है, पुरानी से पुरानी खांसी जो हर तरह के अद्वियात के इस्तेमाल से नहीं जा रही, वो भी इंशाअल्लाह से ठीक हो जाएगी। नमूनिया है वो भी ठीक हो जाएगा। मोशन और दस्त आ रहे हैं तो वो भी अल्लाह के फजल से ठीक हो जाएंगे। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जल्द एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। इजाज़त दीजिए, शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।